हेलो गाइस, वेलकम बैक टू रिव्यू चैनल। शो आज के इस वीडियो में हम जा रहे हैं दिमापुर। तो ये रहा ट्रेन। फर्स्ट टाइम मेरे लाइफ में जा रहा है ट्रेन पे, बड़ा मजा आएगा। इंजॉइंग। ये रहा अंडे का हस्बैंड। मैं आउरोंग बुलाता हूँ। ये रहा अंडाई। हाय मेरे दीदी आंटी मतलब आंटी। तो हम रास्ते में हैं, थोड़ी देर के बाद दिखाई देंगे। बड़ा मजा आ रहा है। यहाँ बहुत स्पीड ब्रेकर है, तो हमें उठ जाना पड़ता है, जाम करते हैं। थोड़े पीछे में दिखाएंगे। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट भी कीजिए। गाइस, हम ट्रेन स्टेशन पहुंच रहे हैं। अभी सुमुलपुरी। नाम बहुत लंबा है। करक है, स्प्राइट के जैसा। हम पहुंच रहे हैं गाइस। फुल वीडियो देखिएगा, स्किप मत करना गाइस प्लीज। देखते रहिए, एंजॉय करने वाले हैं हम लोग। एंजॉय नहीं करने वाला है, हम अभी अंडे की चेकअप करने वाले हैं। मेरे आंटी का चेकअप करने के लिए वापस जा रहे हैं, री चेकअप करने के लिए। तो सपोर्ट कर दे रहे हैं। हम पहुंच गए ना? पहुंच गए। हम पहुंच गए। ये तो अब हम ट्रेन स्टेशन पहुंच गए। हाँ, अब हम ट्रेन में दिखाएंगे। तो अभी के लिए बाय बाय। हम पहुंच रहे हैं। 6, 9 up गुवाहाटी डिब्रूगढ़ टाउन जगह एक्सप्रेस 2 नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ी है। अभी पहुंच गए हम लोग ट्रेन स्टेशन सिंगापुर। बहुत मजा आ रहा है गाइस। मेरा नया एक्सपेरिमेंट मजा करा रहा। এতিয়া তোমাৰ ট্ৰেইন ষ্টেচন পहुঁচি না আছে। आगे दे पैरा से तो वो तो लाए। हाँ, कैसा लग रहा है? चलो जा होरों के साथ। तो का फर्स्ट टाइम जर्नी है ट्रेन में, तो अभी ऐसा चल रहा है। ऐसा पकड़ो ना, ऐसा करके ऐसा। हाँ चलो। तो का फर्स्ट टाइम जर्नी है ट्रेन में, इसलिए वो बहुत एक्साइटेड हो रहा है ना। तो मानसो बिदा नीचे साइड जाए ट्रेन रुको ले। My hair is so messy. My hair is so messy. ट्रेन आए से कुंडू साइड आए से। This is us. This is us. Us is this. us. This is me, and this is she. This is he. This is he. Nanglin thale. तेरेगा किमान पार्ट चेंज करो। प्लेटफॉर्म 1 कहो 2 कहो 1 कहो 2 कहो
এতিয়া আৰু ওৱান ডে পুংগে আৰু টু আছে পাব তো লৈ দৈ ইমান স্মাৰ্ট মই টানিবি 1 2 गाइस ट्रेन आ चुका है और हम लोग अभी दीमापुर जा रही है मजा करेंगे देख सकते हो ट्रेन आ गए हम यहाँ बैठे हैं वेट करेंगे कैसा लग रहा है पहली बार ट्रेन में आ रहा है ना दिमाग खराब दिमाग खराब हो रहा है क्या तो फोन से आपको कैसा लग रहा है हमको तो उल्टी लग रहा है बहुत मजा लग रहा है थोड़ा थोड़ा उल्टी लग रहा है उल्टी लग रहा है सुन ठीक हो जाएगा अभी चल चल के ठीक है बहुत स्पीड चला जाए हाँ बहुत स्पीड चला जाएगा कैसा बोलता है खाना भुजिया के बिस्किट चॉकलेट और मीठा वाला बुकरे आप ट्राई करो तू is so excited ट्रेन में हम लाए तू बा ए ना की चुन ले बुम रॉक mong bay hả 이제 full vậy na không ai sẽ tay cái tu sai te kun binai tu sai tu sai đó mana rambra तो गाइस बहुत है अभी हम ट्रेन में हैं दिशा दिया अभी दिया है हम लोग मिला हाँ थोड़ा अच्छा से करो ना यहाँ में हम लोग तो दिखाई नहीं दिया यहाँ में कर दो कितना अच्छा से करता है यहाँ में हाँ वाह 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 ठीक है बहुत अच्छा हाँ हाँ इतना छोटा बच्चा किसने सिखाया माँ ने सिखाया माँ ने सिखाया हाँ ठीक है ये क्लैप करो हो गया बहुत अच्छा किया है हाँ बहुत अच्छा थैंक यू हाँ ये तो मेरा पर्स है लिपस्टिक क्या रखा है हाँ खाली है कुछ भी नहीं है लिपस्टिक वो सब रखा हुआ है लिपस्टिक रखा हुआ है दिया है हम लोग मिला के दिया है हाँ थैंक यू गाइस अगिरे बच्चा देखा दो ताइगे मुई स्कूल पुरी ना न पुरी कोगे ताई पुरी ना उसे ना ना ताई क्लास की मान से उसे और ताई क्लास 1 दे पुही ना से ना कोरा फावा पुरी दे कोई ना ताइगे न्या समझाई से और ताई बिशी खुशी बाइनार हैंडशेक करले बार खराई से এতিয়া मानो होटल दे रुखिना से भात खावले
Isa ko po. Pero hat bi khai লৈছে এনার্জি পাইছে বেৰাব ভৰাব এতিয়াতো ঘৰতে different hoga. আৰু খলে জাগাতে পুংজি না আছে আৰু মোলা চুলি কি হৈছে তো এ what is this আয়া তাই কিনো কতে ঘৰ পিছাৰি আছে মই ইয়াতে সামান চাই না পৰি আছে গাইস এতিয়া মাহান পুংজিছে মাহান বহলে একদিন দুইদিন বহলে ঘৰটো সেইটো আছে তো মাহান পুংজিছে এতিয়া ৰেষ্ট কৰিব এনা অলপ আৰু বাহিৰতে একবাৰ ওলাব এনা কোনা আজিলা ভিডিঅ'টো ইয়াতে এণ্ড কৰিব তো see you in the next video bye bye